If you're preparing for CUET, you must watch this video. Hey guys, welcome to my channel. I'm Ananya. If you're new here, please subscribe. In case you aren't aware, I'm a final year student at the Shriram College of Commerce, Delhi University. So this is my third video in the CUET 2024 series. The first video I shared was a 6-month strategy to prepare for CUET. Then in the second video, I shared some tips and tricks that you can use to actually prepare for the exam. And of course, you guys have loved both the videos, so thank you so much for that. And I just wanted to come here and talk to you guys again because meko har video pe kafi sare comments aate hain about different questions that you guys have. Now in this video, I'm going to discuss a lot of things about CUET and a lot of concerns that you have. So you should watch this video till the end. But I hope tumhari preparation acche se chal rahi hai. Right now is the time to focus on the core concepts, the popular chapters, the high weightage topics that come in CUET, and to prepare for them properly. Abhi tumhe bahut different type of questions practice karne chahiye using question banks, online resources. Uske saath saath agar tumne boards ke jaise kafi syllabus cover kar liya hai, then you guys can start giving the mock tests as well. Of course, my other videos mention in detail tumhe exactly kaise padhai karni hai, so you can watch them. But now I'm going to address some of your common concerns. Ye sabse zyada comments mein repeat ho rahe the. So the first question was feeling demotivated, especially the droppers jo fir se CUET de rahe hain, unhein samajh hi nahi aa raha ki yaar is baar bhi agar nahi hua to kya hoga. But guys, always remember that perseverance and hard work is the key. You need to have a proper plan in mind, you need to have a study schedule, you need to have a routine, and tum jitna zyada प्रैक्टिस करोगे उतना बेटर होगा तुम्हारे लिए. एंड अभी तुम हिम्मत नहीं हार सकते. यू हैव टू बी पॉजिटिव, यू हैव टू बी डेडिकेटेड. एंड आई नो मोस्ट लोगों का यही कंसर्न होता है कि यार अगर CUET में बाय चांस स्कोर कम आ गया तो हम क्या करेंगे. बट गाइज डोंट वरी, देर आर सो मेनी मोर यूनिवर्सिटीज एज वेल जिनमें तुम एक्चुअली जा सकते हो दैट आर एज गुड एज मे बी गोइंग टू डी यू. एज यू नो CUET दैट इज अ कॉमन यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट. इससे तुम सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में भी एडमिशन ले सकते हो, स्टेट यूनिवर्सिटीज में ले सकते हो, एंड प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में भी ले सकते हो. एंड आई नो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज कैन बी अ ग्रेट चॉइस फॉर अ लॉट ऑफ पीपल आउट देयर. बट ऑफकोर्स वेन यू चूज अ प्राइवेट यूनिवर्सिटी यू हैव टू मेक श्योर कि तुम सर्टन चीजें देखो पहले एंड देन डिसाइड वेदर इट्स वर्थ investing your money in that university. तो सबसे पहले private universities में तुम उनका accreditation and recognition देख सकते हो. There are so many different bodies like NAC जो rating देती है colleges को. Second is their academic reputation. Basically understand is their faculty good, क्या तुम्हें वो enough resources provide करते हैं. What is the students review of the college. Third is courses offered. Obviously you have to go for a course that is going to be worth your time. अब तुम 3 साल लगाओगे तो अच्छे courses offered होने चाहिए उस college में. Fourth is the infrastructure and campus. Of course अब जब तुम प्राइवेट यूनिवर्सिटी में जाओगे उनका कैंपस अच्छा होना चाहिए. द इंफ्रास्ट्रक्चर शुड बी गुड, द फैसिलिटीज इन द कैंपस शुड बी गुड, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट वुड बी द प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स. तो अब तुम इतना इन्वेस्ट करोगे प्राइवेट यूनिवर्सिटी में तो ROI भी आना चाहिए उस इन्वेस्टमेंट का. एंड वन सच यूनिवर्सिटी दैट आई वुड रेकमेंड यू गाइस इज द लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी दैट इज LPU. आई एम श्योर LPU का नाम तुम में से काफी लोगों ने सुना होगा एंड आई थिंक इट इज वन ऑफ द वेरी गुड प्राइवेट यूनिवर्सिटीज अवेलेबल टू यू गाइस. उनका कैंपस एंड कैंपस लाइफ amazing. They also have state-of-the-art infrastructure plus a NAC A++ ranking and they also stand 25th among the top universities of India. And in fact unke paas na kafi UG and PG ke courses available hai, so there are going to be so many options for you. Of course they have the basic programs like BCom honors, BBA, BCA wagera, lekin uske alawa bhi bahut sare courses in a lot of different fields. Phir chahe tum arts ke student ho, commerce ke student ho ya science ke student ho, you will find something that you will like. And another good thing is their placement record. उनका एवरेज पैकेज अराउंड 4 to 7 lakh होता है एंड फॉर एन अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट इट्स वेरी गुड. एंड काफी अच्छी कंपनी जैसे कॉग्निजेंट, एमेजोन वगैरह कैंपस पे आती है फॉर रिक्रूटमेंट. एंड इन फैक्ट दैट कल्चरल डाइवर्सिटी इज इनक्रेडिबल बिकॉज अ लॉट ऑफ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स कम एज वेल, तो तुम्हें काफी अलग अलग लोगों से इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है. एंड ओवरऑल आई थिंक उनका फैकल्टी, उनका कैंपस लाइफ, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर इज वेरी वेरी गुड एंड समथिंग दैट्स वर्थ इन्वेस्टिंग इन. एंड इन फैक्ट LPU हैज देयर ओन एंट्रेंस एग्जाम कॉल्ड LPU नेस्ट, जिसको देखे तुम्हें अप टू 50% स्कॉलरशिप भी मिल सकती है. बट गेस वॉट, दे ऑल्सो एक्सेप्ट CUET स्कोर्स विच इज ऑसम, क्योंकि CUET तो तुम लोग दे ही रहे हो. एंड ओवरऑल आई जस्ट थिंक तुम्हारा एक्सपीरियंस एट LPU काफी अच्छा रहेगा, सो इट इज एन ऑप्शन यू कैन डेफिनेटली कंसिडर. नाउ द नेक्स्ट कंसर्न वॉज दैट शुड वी स्टडी द डिलीटेड चैप्टर्स ऑफ NCERT और द कैंसल्ड सिलेबस ऑफ द क्लास 12 बोर्ड एग्जाम्स. अब देखो CUET एक एंट्रेंस एग्जाम है, सो यू कांट रियली बी श्योर कि जो बोर्ड एग्जाम्स में नहीं आएगा वो सेम तुम्हारे CUET में भी नहीं आएगा. पीपल फ्रॉम ऑल ओवर इंडिया आर गिविंग इट, सो नो इट इज नॉट राइट टू थिंक कि वो चैप्टर स्किप कर दे
देंगे तो हमारा काम हो जाएगा, क्योंकि सिलेबस में स्पेसिफिकली प्रिस्क्राइब है एनसीईआरटी, तो तुम्हें पूरी एनसीईआरटी करनी पड़ेगी। ऑफकोर्स अगर उन्होंने अपनी वेबसाइट पे कुछ लिखा है स्पेसिफिकली कि यू नो ये चैप्टर्स नहीं आएंगे और समथिंग लाइक दैट, व्हिच आई हाईली डाउट होगा, तो फिर तुम उन्हें स्किप कर सकते हो, बट एज ऑफ नाउ यू शुड नॉट। बट ऑफकोर्स अगर तुम्हें लग रहा है कि ज्यादा टाइम नहीं बचा है, देन यू शुड फोकस ऑन दोज टॉपिक्स जो अभी तक नहीं कैंसिल आउट हुआ है सिलेबस से, क्योंकि वो तो फॉर श्योर पता है कि आएंगे ही आएंगे, तो इसलिए तुम्हारे उन टॉपिक्स की प्रेपरेशन तो बहुत अच्छे से हो जानी चाहिए। एंड ऑफकोर्स अलॉन्ग विद दैट तुम्हारे पास टाइम होगा तो तुम बाकी चैप्टर्स को भी कवर करो, बिकॉज दैट विल हेल्प यू टू बूस्ट योर स्कोर एंड गेट हायर मार्क्स। एंड तुम खुद सोचो अगर इतने सारे बच्चे इंडिया में एग्जाम देते हैं, एंड इफ यू आर द फ्यू ऑफ दोज पीपल हु डिसाइड कि नहीं यार हम तो कैंसल सिलेबस भी पढ़ के जाएंगे, तो तुम्हें ही उनके क्वेश्चन आएंगे एंड नेचुरली यू विल स्कोर हायर, योर परसेंटाइल विल बी हायर एंड यू विल गेट बेटर कॉलेजेस। नाउ द थर्ड कंसर्न यू गाइस हैड वाज टाइम मैनेजमेंट, हम कैसे अपने टाइम को मैनेज करें ताकि वी कैन सॉल्व द क्वेश्चंस फास्टर। एस्पेशली आई थिंक मैथ्स एंड अकाउंट्स में काफी लोग कंसर्न थे कि हमारी सिली मिस्टेक्स हो जाती है, कैलकुलेशन एरर्स हो जाती है, हम लोग जल्दी से सॉल्व नहीं कर पाते क्वेश्चंस को। नाउ व्हेन इट कम्स टू टाइम मैनेजमेंट, इट इज नॉट स्पेसिफिकली रिलेटेड टू सीयूईटी, चाहे तुम कोई भी एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हो या कोई भी एग्जाम दे रहे हो फॉर दैट मैटर। दिस इज अ क्रूशियल स्किल यू नीड टू हैव, बिकॉज एंट्रेंस टेस्ट आर एक्चुअली टेस्टिंग कि यार तुम उस प्रेशर के अंडर कितने फास्ट क्वेश्चंस कर सकते हो, क्योंकि सॉल्व तो कोई भी कर लेता है बट जल्दी करना इज द रियल डील। सो इसके लिए तुम्हारा फर्स्ट स्टेप होगा टू प्रैक्टिस मॉक टेस्ट। व्हेन आई से मॉक टेस्ट, तुम्हें बैठ के प्रॉपर 2 घंटे का या जितने भी टाइम लिमिट का होता है एग्जाम, एग्जैक्टली उस टाइम लिमिट में तुम्हें सॉल्व करना है अपने मॉक टेस्ट को। ऑब्वियसली इन द बिगनिंग हो सकता है तुम 50% भी ना कर पाओ इन द टाइम लिमिट, बट दैट्स ओके बिकॉज प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। तो तुम जितनी ज्यादा मॉक्स दोगे, जितना ज्यादा टाइम तुम उस टाइम फ्रेम में बैठने की प्रैक्टिस करोगे, उतना बेटर होगा तुम्हारे लिए। इवन व्हेन यू आर स्टडिंग नॉर्मली जस्ट लर्निंग कॉन्सेप्ट्स एटसेट्रा, यू हैव टू मेक श्योर कि एग्जाम का जो टाइम होता है तुम उतनी देर के लिए बैठ के पढ़ो, बिकॉज देन यू शुड हैव दैट कॉन्सेंट्रेशन पावर। सेकंडली व्हेन इट कम्स टू एंट्रेंस एग्जाम, यू हैव टू मेक श्योर कि तुम पहले वो क्वेश्चंस करो जो तुम्हें एक्चुअली आते हैं, पक्का से आते हैं कि अगर मैं इस पे 1 मिनट भी बैठ के सॉल्व करूंगी तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले जब एक सेक्शन स्टार्ट होता है, यू विल रिव्यू ऑल द क्वेश्चंस जो बहुत ही फास्ट लाइक लिटरली 30 सेकंड्स में हो सकते हैं, उनको तो तुम साथ ही साथ सॉल्व करके मार्क कर दो। अब जो तुम्हें पता है कि इजी है क्वेश्चंस 1-2 मिनट में हो जाएंगे, उनको यू कैन मार्क फॉर रिव्यू। तो ऐसे करके तुम सारे क्वेश्चंस देखते जाओगे, या तो सॉल्व करोगे या मार्क फॉर रिव्यू करोगे, या क्वेश्चंस हो सकते तुम्हें आते ही ना हो, सो यू कैन स्किप दैट। एक बार तुमने सारे क्वेश्चंस देख लिए हैं, फिर तुम्हें वो मार्क फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चंस पे जाना है, उनको फटाफट सॉल्व करना है। एंड इसके बाद जब एक्स्ट्रा टाइम बचता है आफ्टर सॉल्विंग ऑल ऑफ दोस क्वेश्चंस, यू मूव ऑन टू द क्वेश्चंस जो तुम्हें शायद नहीं आते हो या बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, सोचना ज्यादा पड़ेगा, तो इस वे में तुम्हें जो आते हैं एटलीस्ट वो तो पक्का से आंसर हो ही जाएगा, सो इसलिए तुम्हारा डिले नहीं होगा। अदरवाइज अगर तुम सोचोगे कि चलो मैं ये क्वेश्चन ट्राई करके देख लेती हूँ, एंड अगर नहीं हुआ तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। सो दैट्स हाउ यू हैव टू मैनेज योर टाइम, सॉल्व व्हाट यू नो फर्स्ट एंड देन मूव ऑन टू टफर क्वेश्चंस। सो या एज आई रैप अप ऑन दिस वीडियो, द मेन पॉइंट वाज जस्ट टू कनेक्ट विद यू गाइस, टू अंडरस्टैंड योर प्रॉब्लम्स एंड ऑल्सो गिव यू सॉल्यूशंस फॉर द सेम। याद रखो सीयूईटी इज अ जर्नी, इट्स अ मैराथन, इट्स नॉट अ स्प्रिंट, तो जल्दी नहीं करना है, अच्छे से पढ़ाई करनी है तो सब अच्छा ही होगा। व्हेन इट कम्स टू एन एग्जाम लाइक सीयूईटी, यू हैव टू एक्सप्लोर ऑल योर ऑप्शंस, बिकॉज लेट्स बी रियलिस्टिक, बहुत लोग ये एग्जाम दे रहे हैं, तो इसलिए तुम्हें सारी यूनिवर्सिटीज को कंसिडर करना चाहिए, अच्छे से रिसर्च करो एंड अपनी सीयूईटी की तैयारी तो एकदम मस्त से करो। इफ यू गाइस हैव एनी मोर क्वेश्चंस, फील फ्री टू लीव देम इन द कमेंट्स एंड आई विल ट्राई माय बेस्ट टू हेल्प यू गाइस आउट। सो या दैट्स ऑल आई हैड फॉर यू गाइस टुडे, सो इफ यू मेड इट हियर कमेंट दीस इमोजीज एंड थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। आई रियली होप यू गाइस फाउंड इट सुपर इन्फॉर्मेटिव, एंड इफ यू डिड देन डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड आल्सो सब्सक्राइब टू माय चैनल, शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स, फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, एंड अंटिल नेक्स्ट टाइम बाय।